नवीन को सुरेश को टार्गेट कहू कहू नवीन को धोईदेले सुरेश कहले नवीन प्रचार कले बीजेपी को पड़िबनी फरक। नुआपड़ारे जमिलानी प्रचार गाँ रु गाँ घर को घर बुली बुली प्रचार करुछंती तीन प्रमुख दलर प्रार्थी सेमानक सह बोलुछंती मंत्री विधायक नेता और कर्मी केवल प्रार्थी नुहे सेमानक संपर्कीय भी पदा को गोड़ काढ़िछंती। जय ढोलकिया बीजेपी प्रार्थी हेबा परे तांको पाई भोट मागुछंती मां कल्पना ढोलकिया और धर्मपत्नी सुमन ढोलकिया। बीजेपी प्रार्थी जयंक पाई भोट मागुछंती तांको पत्नी और मां सेपटे निज स्टार प्रचारक को आनिबा लगी तीन दल प्रस्तुत। शेष आड़कू मुख्यमंत्री नुआपड़ा आसुथिबा बेले विरोधी दल नेता नवीन पी प्रचार करिवे। नुआपड़ा उपनिर्वाचन नै राज्यर विभिन्न राजनैतिक दलक पक्षरु प्रचार जारी रहिछि। राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी कहिसंती प्रचार मैदान को खूब शीघ्र मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी जिवे। प्रथम पर्याय निर्वाचन प्रचार करिसंती द्वितीय पर्याय रे खूब शीघ्र नुआपड़ा गस्तरे मुख्यमंत्री जिबार कार्यक्रम रहिछि। प्रचार शेष भागकू मुख्यमंत्री माराथन प्रचार रहिछि। आ सेपटे विरोधी दल नेता नवीन पटनायक नुआपड़ा प्रचार को नहीं राजस्व मंत्री कटाक्ष करिसंती। से कहिसंती नवीन बाबू नवीन निवास रु बाहरंतु प्रतिपक्ष जेते शक्तिशाली हेबे सेते भल। नवीन बाबू को जेते मैदान को ओल्हाइबाकू सुजोग मिलिबो आमको सेते काम करबाकू प्रेरणा मिलिबो बोली राजस्व मंत्री कहिसंती। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।